दोस्तों फाइनली आफ्टर द पापा मेरे यूट्यूब चैनल तो बड़ी ब्लॉग में कहते हैं कि भाई देख रहे हो पानी बरस रहा है भाई बहुत प्यारा। मैं आपको व्यू देता हूँ बाहर का, भाई एक नंबर लग रहा है यार। तो बहुत से भाई सिनेमा जी मेरा भाई पानी जाऊंगा वो क्या मेरे पास भाई ये सब चीजें नहीं होगी तो आज मैं नहाता हुआ घर पे आता हूँ मजे लेते हुए पूरा। दोस्तों जब मैं समोसे की दुकान पे पहुंच गया हूँ उस वक्त मैंने भाई ऑर्डर दे दिए 4 समोसों का। अगर इतना कुछ पानी बरका हो तो समोसे तो खाना बनती है। और अपने आपको सीखने भाई घटी पूरा पीला हो चुका हूँ नीचे तक। तो देखो भाई हेयर अच्छा है, वीडियो पसंद आए सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। समोसा तो देगी लो, समोसा तो दिखा के जाऊँगा।